श्री कृष्णा लक्ष्मी खाना खजाना में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, सर्दी का मौसम आ गया है। आता हुआ ही मौसम परेशान करता है, जैसे कि मुझे परेशान किए हुए है। तो मैं आपको सर्दी लगने हाल तो लगनी नहीं चाहिए, लगने के बाद जो घरेलू उपाय हैं, दादी नानी के नुस्खे मैं आपको दिखा रही हूँ। बहुत ही जल्दी ठीक होता है। देखिए, 5 बादाम हैं और 5-6 काली मिर्च हैं। इनको मैं इसमें डाल के देखिए, बादाम काली मिर्च को मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है। और ये 1 चम्मच बेसन है। बेसन जो हमारे खिचखिच होती है गले में, उसको खुश्क करके जो बलगम बन जाता है ठंड की वजह से, उसको ये पेट के रास्ते बाहर निकाल देगा और हमें कोई परेशानी नहीं होगी इससे। देखिए, इसमें 1 चम्मच घी डाल रही हूँ मैं। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन 1 चम्मच घी इसमें बहुत है। हल्का सा मेल्ट हो जाएगी। देखिए, आधा पिंच अजवाइन है, अजवाइन को भी इसमें डाल रहे हैं। देखिए, इसको डाल के भूनने के बाद इसमें हम ये बेसन डाल देंगे। और स्लो गैस पे बेसन को भूनने देंगे। इतने बेसन भुनेगा नहीं, इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे हम। देखिए, ये बहुत बढ़िया घरेलू नुस्खा है, आयुर्वेदिक नुस्खा है ये। आपको कोई एलोपैथिक दवाई लेने की जरूरत नहीं है इसमें। देखिए, गैस को स्लो करके भूनेंगे। देखिए, बेसन मेरा बिल्कुल ब्राउन हो गया है, खुशबू आ रही है। मुझे तो नहीं आ रही क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है, लेकिन खुशबू आ रही है इसकी भुनने की। इसमें दूध डालेंगे। देखिए, 1 गिलास से थोड़ा सा कम दूध है। पहले थोड़ा कम डाल के इसको अच्छे से मैश करेंगे, जिससे इसमें लम्स ना पड़े। देखिए, आप गैस को बंद करके भी डाल सकते हैं। देखिए, ये बिल्कुल थोड़ी सी मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ, जो कि खिचखिच होती है उसको ये ख़त्म कर देती है। देखिए, देखिए, इसमें उबाल आ गया है। 1 मिनट तक और उबालूंगी, जिससे कि हमारा बेसन बिल्कुल पक जाए। 1 मिनट के बाद में इसी तरीके से चलाते रहेंगे, क्योंकि बेसन नीचे बैठने का डर रहता है। ये खांसी के लिए, जुकाम, जो सर्दी आती हुई, सर्दी लगी हुई है, उसके लिए बहुत ही रामबाण है, दादी नानी वाला नुस्खा है। आप इस तरीके से बना के हल्का हल्का जितना आप सहन कर सकें, चम्मच द्वारा सिप सिप करके पी के और लेट जाइए। बिल्कुल आपके खांसी जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जो गले में खिचखिच रहती है, जो हम खटखट करते रहते हैं, पेट द्वारा सारा बलगम निकल के बाहर हो जाता है। बहुत ही बढ़िया नुस्खा है ये। देखिए, अब इसको मैं आपको गैस बंद करूँगी तो दिखाऊंगी। देखिए, मैं इसमें चीनी नहीं डालूंगी, मैं इसमें डालूंगी शक्कर। जब गैस को बंद करूँगी तो मैं अपने टेस्ट के अनुसार शक्कर डालूंगी। आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं, आपके मन के इच्छा अनुसार है। आप इसमें शहद भी डाल सकते हैं गैस को बंद करने के बाद, लेकिन चीनी नहीं डालूंगी मैं। देखिए, अब गैस को मैं बंद कर रही हूँ। देखिए, ये शक्कर है। देखिए, आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। ये छोटे 2.5 चम्मच, 2.5 चम्मच मैंने शक्कर डाला है। इसको अच्छे से मिला के बाउल में करती हूँ और हल्का हल्का गरम गरम पी के मुँह ढक के लेट जाइए। बिल्कुल आपकी खांसी जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप इसको गाढ़ा बनाना चाहे गाढ़ा भी बन सकता है। थोड़े बेसन की मात्रा थोड़ी ज़्यादा कर दें। मैं इसी तरीके का बनाया मैंने, आपको मैं बना बाउल में डाल के दिखाती हूँ।
देखिए मेरा ये बेसन और इसमें दूध है, आपको दिखाया मैंने, काली मिर्च है, बादाम है, मिलके बन के बहुत बढ़िया तैयार हो गया है। जैसा आप सहन कर पाएँ उस हिसाब से सिप सिप करके पी के और मुंह ढक के लेट जाएं। सुबह तक आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। एक बार में नहीं तो 2 बार पी के तो बिल्कुल ही आप दुरुस्त हो जाएंगे। देखिए आपको कोई एलोपैथिक दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, दादी नानी के नुस्खे हैं। ये मैंने अपने लिए विशेष बनाया है और आपको वीडियो दिखाई है इसी वजह से, क्योंकि मौसम आता हुआ ही पकड़ता है। अगर आपका ये बच्चा ये नहीं पी रहा और बच्चे को खांसी मतलब ठंड लग गई है, तो आप गाय का घी लीजिए या वनस्पति घी लीजिए, हल्का गर्म करके बच्चे के गले पे लगाइए और चेस्ट पे लगाइए और सुला दीजिए। बिल्कुल आपका बच्चा सुबह तक बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा। देखिए भगवान ना करे किसी को भी परेशानी हो, ठंड ना लगे, अगर हो जाता है, सब ज़्यादातर हो ही जाता है, तो आप इस तरीके से बना के पीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंडों में शेयर कीजिए। देखिए, जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा।